वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F55 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो सबसे पहले फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट आपको करना है। ठीक है, अगला काम ये करना है कि आपके फ़ोन का जो स्पीकर होता है, स्पीकर को आपको ना हल्के हाथों से साफ करना है। देखिए होता क्या है, स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो ध्यान रखना है, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं ना, वो डैमेज हो सकते हैं। तो इसलिए ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन के अंदर ना ये फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप लिखा हुआ है, सिस्टम ऐप पे टैप करना है। इस पेज में आप नीचे आएंगे तो आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे स्टोरेज पे टैप करना है। अब यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को ना फैक्ट्री रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फोन को फैक्ट्री रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को फैक्ट्री रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को फैक्ट्री रीसेट करने के लिए देखिए अगर आप अपने फोन को ना फैक्ट्री रीसेट करते हैं ना, तो फोन को फैक्ट्री रीसेट करने से पहले आपको दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है ना, आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए अपने फोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और जीमेल आईडी का पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ठीक है, तो ये दो काम पहले करना है, उसके बाद फोन को फैक्ट्री रीसेट करना है। ठीक है, तो देखिए मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो तो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है ना, तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, सर्विस सेंटर में आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पे आपको दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसके कारण आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं, मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए। ठीक है।